आप देख सकते हैं ये फॉगिंग मशीन है और ये हमारे पास बिल्कुल डेड कंडीशन में आई है। ये वायर वगैरह सारी कटी हुई है इसकी। ये हमारा पंप वगैरह काम नहीं कर रहा इसका। ये बिल्कुल फॉगिंग मशीन आप देख सकते हैं। ये हम आपको किस तरह से वर्क करती है, कैसे इसको रिपेयर करते हैं, इसके बारे में हम बताएंगे। ये इसका पेट्रोल टैंक है। इसमें आपका सॉल्यूशन लिक्विड विद डीजल के साथ आप मिक्स करके इसमें लिक्विड डाल सकते हैं। और ये पाइप वगैरह सारे इसके कनेक्शन ढके हुए हैं। ये बिल्कुल आप देखिए, फॉगिंग मशीन। तरीके से देख सकते हैं पेट्रोल टैंक है, इसका लाइन वगैरह चेंज करेंगे। इसमें बैटरी एक लगानी पड़ेगी। हाँ, इसका कनेक्टर दिया हुआ है, कनेक्शन वगैरह नहीं है। ये एयर पंप है इसका, तो आप देख सकते हैं। ये है फुल स्लॉट जाएगा। आप देख सकते हैं ये मशीन हमने रिपेयर कर दी है। इसमें यहाँ से हमने प्लग एडेप्टर लगा दिया है। इसका प्लग में हमने नया चेंज कर दिया है। पुराना प्लग इसका ख़राब हो रहा था, शॉर्ट था इसका। और इसके मिक्सचर वाल हैं, ये हमने चेंज कर दिए हैं इसके। आपके यहाँ पर डस्ट वगैरह आ जाती है, इसी वजह से दिक्कत करता है। और ये आप पाइप देख रहे हैं, इसको पूरी वायरिंग पाइप की इसकी लगा दी है। और हमने ये स्विच नए लगा दिए हैं इसके ऑन ऑफ के। आप देखते हैं मशीन पूरी तरह से आपकी ओके हो चुकी है। और हमने इसमें यहाँ ये आपका 12 वोल्ट का एयर पंप है और इसमें ये आपका 6 वोल्ट से ही चलेगा। ऐसा आप देख सकते हैं कि ये 12 वोल्ट का हो और आपको लगे कि इसमें ये 12 वोल्ट से ही चलेगा, मगर ऐसा नहीं है। इसमें आपको ये 6 वोल्ट से ही ये पंप इसका ऑपरेट होता है। हमने इसमें आपकी 6 वोल्ट की एक बैटरी लगाई है और इसकी ये वायरिंग कर दी है बिल्कुल ओके तरीके से, आप देखते हैं। और इसमें हमने बैटरी चार्जिंग के लिए इधर आपका ये सॉकेट लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ से ये बैटरी चार्जिंग का, अगर ये डाउन हो जाती है तो आप यहाँ से पिन लगा के इसको चार्ज कर सकते हैं। आप ये देख सकते हैं इसमें आपका ये हमने इसका एडाप्टर लगाया है चार्जिंग के लिए। ये आपका 6 वोल्ट का एडाप्टर है, आप देखते हैं। ये 6 वोल्ट 500 मिली एम्पियर का है। 6 वोल्ट 500 मिली एम्पियर, ठीक है जी। वोल्टेज इसकी 6 है। ये आपका 6 वोल्ट का एडाप्टर है। हम इसको चार्जिंग के लिए आप इसको यहाँ पे इसका ये जो पिन है, आप यहाँ पिन लगा के इसको चार्ज कर सकते हैं इससे, और आप बैटरी इसकी ऑपरेट कर सकते हैं बिल्कुल। फॉगिंग मशीन है, इसको रिपेयर करने में कोई ऐसा जटिल काम नहीं होता। ये इसका स्टार्टिंग बटन है, ये 2 से 3 सेकंड के लिए आपको दबाना पड़ता है। और ये इसका पेट्रोल टैंक है, इसमें हम पेट्रोल डालते हैं आपका। और ये इसका केमिकल टैंक है जिसमें इसकी दवाई वगैरह डलती है। इस साइड में प्रॉब्लम थी थोड़ा सा, इसके पाइप वगैरह इसके कनेक्शन थे, वायरिंग है। ये इसकी इग्निशन कॉइल है इधर, इसमें थोड़ी दिक्कत थी। हमने इसका प्लग चेंज कर दिया, कैपेसिटर लगा दिया। पंप के इसके कार्बन अंदर के ख़त्म हो जाते हैं, आपको कार्बन खोल के आप नए कार्बन इसमें डाल सकते हो। पंप बिल्कुल ओके काम करने लगता है। तो हमने इसके कार्बन वगैरह चेंज कर दिए हैं, वायरिंग आपकी कर दी है। बैटरी इसमें थी नहीं, बैटरी हमने नई इंस्टॉल कर दी है इसमें। कैपेसिटर वगैरह लगा दिए आपके। एक स्विच नहीं था, हमने ये स्विच लगा दिया है इसका। आप इस तरह से इसको चला सकते हैं।
देख सकते हैं आप, बिल्कुल पंप स्टार्ट हो गया है ये अब हमारा। और आप इसको ओके हो गई है। बंद करने के लिए आप इसको वापस टर्न करेंगे, आपका ये पंप बंद हो जाएगा। ओके, थैंक यू। आगे मैं आपके लिए और भी इसी तरह की वीडियो बना के ला सकता हूँ। किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम हो इसमें फॉगिंग मशीन में, आप मेरे को कमेंट्स कर सकते हैं। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इस तरह की और भी मशीनें आपको रिपेयर करके तसल्ली से दिखाऊंगा और बताऊंगा इसके बारे में आप।